नमस्कार दोस्तों, चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन। हमने आज से पहले हमने प्राइवेट सेक्रेटरी ग्रेड वन का पेपर जो यूपी का है, ईस्टर्न रेलवे के द्वारा आयोजित किया गया था, उसके फर्स्ट पार्ट को सॉल्व कर लिया था, जो 25 नवंबर 2023 को आयोजित किया गया था। अब हम सेकेंड पार्ट में 55 क्वेश्चन सॉल्व कर चुके थे और 56 से हम आगे की सॉल्व करेंगे। इंस्ट्रक्शन जो है वो आपकी स्क्रीन पे है। क्वेश्चन नंबर 56 है, राष्ट्रीय रेल संरक्षा कोष वाज क्रिएटेड इन द ईयर। तो राष्ट्रीय रेल संरक्षा कोष कब बना था? ऑप्शन है 2017-18, 2018-19, सी है 2015-16 and D is 2011-12. The right answer is A 2000 sorry ओके 2017-18 में 1 लाख करोड़ रुपए के साथ इसका गठन किया गया था, ठीक है, बनाया गया था। क्वेश्चन नंबर 57, अंडर विच डीम्ड कैपिटल एक्सपेंडिचर इज एलोकेटेड। तो एक्सपेंडिचर कैपिटल जो है वो किस डिमांड नंबर के साथ है? ऑप्शन ए है डिमांड नंबर 5, डिमांड नंबर 8, डिमांड नंबर 15 एंड डिमांड नंबर 16। तो ये जो है वो डिमांड नंबर 16 के साथ है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 58 है, ट्रांजैक्शन बिटवीन वन यूनिट टू अनदर यूनिट ऑफ ए रेलवे इज टर्म एज ए ट्रांसफर विद इन द सेम रेलवे। ये ऑप्शन है बी ट्रांसफर डिविजनल, सी इंटर रेलवे एंड डीज ऑल ऑफ दिस। तो जब ट्रांसफर एक यूनिट से दूसरी यूनिट होगा तो ये कोई ज़रूरी नहीं है कि इंट्रा रेलवे यानी कि एक ही रेलवे के अंदर हो या सेम ये हो। ये डिवीज़न में भी हो सकता है, जोन में भी हो सकता है, इस डिवीज़न से दूसरे जोन के अंदर हो सकता है, तो इंटर रेलवे हो जाएगा। तो ये सब चीज़ होते हैं, इसलिए वन यूनिट टू अनदर यूनिट में जो टर्म इस्तेमाल किए जाते हैं वो तीनों के लिए ही लागू होगा, इसलिए ऑल ऑफ दिस इज द राइट आंसर। क्योंकि आपको पता ही होगा, हम स्मॉल में आपको समझाने का प्रयास करते हैं, ठीक है। यहाँ चलते हैं, ये है इंटर रेलवे ऑन रिक्वेस्ट ट्रांसफर, इंटर रेलवे म्यूचुअल ट्रांसफर, इंटर डिवीजन ऑन रिक्वेस्ट ट्रांसफर, इंटर डिवीजन म्यूचुअल ट्रांसफर और फिर इंट्रा डिवीजन भी होता है, ठीक है। ये म्यूचुअल भी होता है और ऑन रिक्वेस्ट भी होता है, स्पाउस ग्राउंड वगैरह भी हैं जो टर्म है। जनरली क्या कहते हैं, विजिलेंस डिपार्टमेंट ने इंट्रा डिवीजन में म्यूचुअल ट्रांसफ़र को बैन किया हुआ है। इसके लिए सिस्टम इम्प्रूवमेंट की हवाला दिया है, क्योंकि कोई भी आजकल जो म्यूचुअल ये हो रहे हैं जनरली नहीं हो रहे हैं। मैंने कई केसेस को देखा हुआ है और लोग पैसे लेके इधर से उधर हो रहे हैं, तो ये अच्छी बात नहीं है रेलवे के लिए। जिनका घर नज़दीक पड़ रहा है वो अगर म्यूचुअल ट्रांसफ़र लेते हैं दिस इज क्वाइट बेटर। पर जो बंदा यूपी का है वो नांदेड़ जा रहा है या फिर पैसे लेके वो साउथ सेंट्रल रेलवे जा रहा है, जो उसको जाना चाहिए जो नज़दीक पड़ता है यूपी के नज़दीक। क्योंकि मैंने एक पर्टिकुलर पैनल के बारे में बात करूँ तो भोपाल वाला या फिर गोरखपुर पैनल जो है, उनके जो मुझे म्यूचुअल पार्टनर मिले हैं वो लुमनिंग चले जाते हैं, जो कि कोई लेना देना नहीं है। क्योंकि राजस्थान वाले लोगों को यहाँ आना है तो एक तो समझ में आता है, लेकिन जो यहाँ से जो जा रहे हैं जिनको हमने ड्यूल ट्रैक्शन ट्रेनिंग दिया हुआ है अहमदाबाद से या फिर वेस्टर्न रेलवे से जिनको जा रहे हैं, तो वो सब गलत है। इस पर प्रशासन को भी सोचना चाहिए कि जो नियर अबाउट हो
उनके घर के, उसमें अगर म्यूचुअल या ऑन रिक्वेस्ट या जो भी देते हैं वो अच्छा है। बिहार वाले मुगलसराय के लिए अप्लाई करते हैं तो चलो ठीक है कि गया तक उनका लाइन है और वो सब है। तो वो काफ़ी कुछ डिपेंड करता है, म्यूचुअल ट्रांसफर में काफ़ी कुछ रूल हैं, और हम सिस्टम इम्प्रूवमेंट में काम करते रहेंगे, देखेंगे क्या है आगे। चलिए, ये सब जानकारियाँ होनी चाहिए आपको, इसलिए इसे और अन्यथा ना लें। क्वेश्चन नंबर 59 कहता है कि विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट फंड पब्लिक सोर्स इन रेलवे। तो कैपिटल, डीआरएफ, डीएफ एंड म्यूचुअल फंड। तो म्यूचुअल फंड जो है वो शेयर मार्केट से रिलेटेड है, तो ऑप्शन डी अपने आप में ही क्लियर है, इज द राइट आंसर। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 60 को देख लेते हैं। द फाइनेंशियल पोजीशन ऑफ एन इंडिविजुअल रेलवे इज नोन एज। द फाइनेंशियल पोजीशन ऑफ एन इंडिविजुअल रेलवे इज नोन एज। तो ये क्या है कि कैपिटल एंड रेवेन्यू जो अकाउंट्स होते हैं ना, वो किसी पर्टिकुलर रेलवे या यूँ कहें कि जोनल ही हम माने तो वो उससे पता चलता है। अभी हाल में एक रिपोर्ट आई थी कि कौन सा रेलवे प्रॉफिट में है, कौन सा लॉस है, तो वो भी एक इशू, या यूँ कहें कि टेलीग्राम चैनल पे मैंने डाला हुआ है। ये पेपर भी आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा। आई होप कि अपलोड कर दिया होगा या नहीं किया होगा, तो मैं उनको कहूँगा कि व्हाट्सएप टेलीग्राम पे डाल दें स्टडी विद प्रभात के अंदर। ठीक है, तो चलिए, ये हमारा आंसर जो है कैपिटल एंड रेवेन्यू इंडिविजुअल रेलवे के लिए फाइनेंशियल पोजीशन उनको बताता है। क्वेश्चन नंबर 61 है, व्हाट इज चैट जीपीटी। चैट जीपीटी जो है एक्चुअली काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है। ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंट टूल है, ठीक है, जो ऑप्शन सी है, यही इसका सही आंसर है। ठीक है, चैट जीपीटी इक्वल टू, आप यूँ समझ लो, स्टैंड क्या करता है कि चैट जनरेटिव प्री ट्रेंड ट्रांसफॉर्मर है ये। ठीक है, आपको मैं बता दूं, चैट तो चैट एज इट इज रहेगा, जनरेटेड इससे वर्ड निकल के आएगा, प्री ट्रेंड, ठीक है, प्री ट्रेंड पी से, और ट्रांसफॉर्मर ये वर्ड निकल के आता है, तो इसको चैट जनरेटिव प्री ट्रेंड ट्रांसफॉर्मर बोलते हैं। इट इज ए चैट बॉट डेवलप बाय ओपन एआई। ओपन एआई जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे जो लोग काम करते हैं उनके द्वारा किया गया था, और इसको 30 नवंबर 2022 को लॉन्च किया गया था। ऑलमोस्ट 1 साल हो गए हैं, और ये काफ़ी हेल्पफुल है, आप भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और आजकल गूगल ने भी हाल में ही एक अपना उन्होंने लॉन्च किया है, तो आप भी देखें और उसका कमेंट पे आप डाल सकते हैं। चलिए, हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर 62 पे। विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट एन आउटपुट डिवाइस। तो आउटपुट डिवाइस वो होते हैं जो आपको सामने से दिखते हैं, जैसे लाइक मॉनिटर, प्रिंटर, स्पीकर, प्लॉटर, हेडफोन्स, प्रोजेक्टर, जीपीएस डिवाइस, ऑप्टिकल मार्क रीडर्स और ब्रेल्स रीडर जो होते हैं ना, वो होते हैं। तो मैंने कहा कि जो दिखते हैं, ठीक है, जैसे कि मॉनिटर वगैरह, तो यहाँ पे मैंने टच स्क्रीन का नाम नहीं लिया। दैट मीन्स टच स्क्रीन इज ए इनपुट डिवाइस। इनपुट यानी कि आप जैसे कुछ कंप्यूटर के अंदर जो सॉफ्टवेयर है, जैसे कीबोर्ड है, कीबोर्ड से हम कुछ भी टाइप करेंगे तो कंप्यूटर के अंदर जाएगा। माउस क्लिक करेंगे, टच स्क्रीन, डिजिटल स्कैनर, वेबकैम, जॉयस्टिक, ये सब इनपुट डिवाइसेस हैं। ठीक है, तो आई होप आप जहाँ भी होंगे कंप्यूटर का इस्तेमाल जरूर कर रहे होंगे। नहीं करते हैं तो आप अपने घर पे भी लैपटॉप से कर सकते हैं। चलिए, क्वेश्चन नंबर 63 कहता है, अरेंज द फॉलोइंग यूनिट ऑफ स्टोरेज कैपेसिटी इन इंक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ द मैग्नीट्यूड। ठीक है, यहाँ पे एक्चुअली ये पहले ये समझ लेना पड़ेगा कि आप यूँ समझ लें कि 8 बिट से बनता है 1 बाइट, और फिर बाइट से बनता है यानी कि किलोबाइट। ठीक है, इसी तरह 224 किलोबाइट से बनेगा मेगाबाइट, और मेगाबाइट से बनेगा गीगाबाइट, गीगाबाइट से टेराबाइट, फिर पेक्टा, और वो आगे बढ़ता चला जाएगा। तो यहाँ पे जो ऑप्शन है ना, वो
आपको समझना पड़ेगा, क्योंकि हमने टेराबाइट तक की बात कर ली। तो पहला हो जाएगा किलोबाइट, उससे बनेगा मेगाबाइट, मेगाबाइट से गीगाबाइट और गीगाबाइट से टेराबाइट। ये 1024 जो है ना, ये सब 1024 कुछ भी होगा। जैसे 1024 किलोबाइट से मेगाबाइट बन जाएगा, 1024 मेगाबाइट से 1 गीगाबाइट बनेगा, फिर 1024 गीगाबाइट से 1 टेराबाइट बनेगा, फिर 1024 टेराबाइट से पेक्टाबाइट, ऐसा कुछ नाम है, तो वो बन जाएगा। तो ये एक सीक्वेंस बना हुआ है जो हम एमबी में, जीबी में सब डेटा को नापते हैं। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 64 कहता है विच इज नॉट इन माइक्रोसॉफ्ट टूल, इलेक्ट्रिक, मैजिक टूल, फॉन्ट, बोल्ड। तो मैजिक टूल नाम का कोई ये नहीं है। फॉन्ट हम आगे पीछे कर सकते हैं। जैसे फॉन्ट है ना, तो फॉन्ट 8 नंबर से लेके 72 नंबर तक होते हैं। ठीक है, बोल्ड कंट्रोल एंड बी करेंगे तो बोल्ड हो जाएगा। इलेक्ट्रिक से कंट्रोल एंड आई करेंगे तो इलेक्ट्रिक वर्ड थोड़े टेढ़े हो जाएंगे। ठीक है, तो ये सब इंपॉर्टेंट चीज है। क्वेश्चन नंबर 65, which of the following is an example of page orientation in Microsoft Word? तो ओरिएंटेशन क्या होता है? ओरिएंटेशन जो होता है लैंडस्केप और या फिर पोर्ट्रेट मोड में जो होते हैं ना, पेज को रखते हैं, या तो यानी कि एक लंबा ले लें कि भाई 8x10 हो जाएगा, मतलब आयताकार अगर रखते हैं, और रेक्टेंगल क्या बोलेंगे उसको, आप यूँ समझ लो कि एक पेज है। ठीक है, नहीं थोड़ा और लंबा होना चाहिए, ये लंबा हो गया, तो ये है पोर्ट्रेट मोड। और यही अगर ऐसे करके ज़्यादा लंबा करके ऐसे पेज बनाना, तो ये हो गया लैंडस्केप। तो यहाँ पे हमारा जो ऑप्शन ए है यही सही आंसर होगा। ठीक है, A4 साइज को आप टेढ़े रखोगे तो लैंडस्केप बनेगा, और सीधे रखोगे तो फिर पोर्ट्रेट मोड बन जाएगा। चलिए इतना ही समझा सकता हूँ। क्वेश्चन नंबर 66 है व्हाट इज द कीबोर्ड शॉर्टकट की टू ओपन द न्यू ब्लैंक डॉक्यूमेंट इन माइक्रोसॉफ्ट। तो यहाँ पे जो सही आंसर है कंट्रोल एन जो है ना, ये सही है। कंट्रोल पी से प्रिंट होता है, कंट्रोल ए से सेव होता है, और कंट्रोल एन का मुझे ध्यान नहीं है। ठीक है, देखेंगे। क्वेश्चन नंबर 67 है डैश फीचर ऑफ MS वर्ड हेल्प टू क्रिएट ए लिस्ट इन ए डॉक्यूमेंट। तो लिस्ट में जब लिस्ट तैयार करते हैं ना, तो बुलेट या नंबरिंग या इस तरह के टूल होते हैं उसके अंदर। एक सेकंड के लिए रोकता हूँ, अगर कहीं वर्ड फाइल हो तो ये देखिए, ये मैंने एक वर्ड की फाइल ली है। यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे अगर मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ मान लीजिए, और इनको पिन अप करता हूँ, तो ये आ जाएगी। यहाँ पे जो है ना, यहाँ पे ये इस तरह बुलेट हो जाएगा, या यूँ कहें कि ये नंबरिंग करना है तो ये इस तरह हो जाएगा। ठीक है, इसके अलावा भी यहाँ पे इस तरह के काफ़ी कुछ आपको यहाँ पे मिल जाएगा कि क्या कैसे करना है। ठीक है, तो इसको हम चलते हैं क्वेश्चन पे। तो यहाँ पे बुलेट एंड नंबरिंग का जो ये है वो लिस्ट रेडी हो जाएंगे कि कैसे इसको करते हैं। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 68 कहता है विच ऑफ द फॉलोइंग शॉर्टकट्स इज यूज्ड टू सेलेक्ट ए सेंटेंस इन ए पैराग्राफ इन MS वर्ड। तो यहाँ पे ऑप्शन है अल्टर प्लस क्लिक ऑन ए सेंटेंस टू सेलेक्ट इट, बी है सिंगल क्लिक ऑन ए सेंटेंस टू सेलेक्ट इट, click as control plus click on a sentence to select, and D is double click on a sentence to select it. ठीक है, तो यहाँ पे जो ऑप्शन मुझे जो दिख रहे हैं वो मुझे दिख रहा है कंट्रोल एंड क्लिक करेंगे ना तो सिलेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे एक वर्ड मुझे जो नहीं याद आ रहा था, वो है कंट्रोल एंड एन, ये इंडेंट पैराग्राफ बोलते हैं इसको। ठीक है, तो उसके लिए इस्तेमाल किया जाता है। चलिए क्वेश्चन नंबर 69 है विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट ए वैलिड पैराग्राफ एलिमेंट इन MS वर्ड।
तो ऑप्शन ए है राइट, टॉप, जस्टिफाई एंड लेफ्ट। तो राइट एंड लेफ्ट कर लेते हैं और जस्टिफाई भी कर लेते हैं, राइट। तो यहाँ पे जो ऑप्शन बी मुझे दिख रहा है वो नहीं होना चाहिए, ठीक है, यही सही आंसर है। क्योंकि वर्ड में चलते हैं अगर, तो देखिए ये यहाँ पे क्लिक करता हूँ, ये हो गया बीच में, ये लेफ्ट हो गया, ये राइट हो गया और ये जस्टिफाई है, ठीक है। तो ये तीन जो ये है ये इसके अंदर है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 69 इज करेक्ट। चलिए क्वेश्चन नंबर 70 को देख लेते हैं। विच इंडियन सिटी इज रैंक्ड द फोर्थ मोस्ट पोल्यूटेड सिटी इन द वर्ल्ड? ऑप्शन ए है मुंबई, बी दिल्ली एंड सी कोलकाता एंड डी इज नन ऑफ दिस। तो जो करेक्ट आंसर होना चाहिए वो दिल्ली होना चाहिए, ठीक है। दिल्ली जो रैंक करता है वो 4 नंबर पे करता है, कोलकाता जो है वो 99 नंबर पे है, ठीक है, ये 4 नंबर पे है। और मुंबई जो है आई थिंक 137 पे है, ठीक है। और सबसे अच्छा जो है वो चेन्नई का है, चेन्नई 682 पे है रिस्पेक्टिवली, कि 440 पे बेंगलोर है, हैदराबाद 199 पे है। तो यहाँ जो मोस्ट पोल्यूटेड जो दिख रहा है वो दिल्ली है, क्योंकि जितने हम नीचे जाते हैं वो क्लीननेस ज़्यादा होता है, ठीक है। और जैसे ही ऊपर क्यों जाते हैं पोल्यूशन बढ़ता है। चलिए सॉरी क्वेश्चन नंबर 71 पे चलते हैं। 71 कहता है कि आइडेंटिफाई द शॉर्टकट की फॉर सेव एज इन एमएस वर्ड। तो F12 जो है उसको सेव एज माना जाता है, ठीक है, ये इसका राइट आंसर है। SF1 जो है ओपन द हेल्प मेन्यू होता है, उस पर ये फोकस करता है। F2 जो होता है वो एडिट द सिलेक्ट सेल को करते हैं। ऐसे F3 जो होता है आफ्टर ए नेम हैज बीन क्रिएटेड, और F विल बी पेस्ट नेम्स, ठीक है। 5 में गोज टू द स्पेसिफिक सेल, फॉर एग्जांपल 6C6 होता है, ऐसा कुछ बोलते हैं उसके अंदर। F6 जो है मूव द टेक्स्ट पैन, ये है। और F12 जो है सेव एज ऑप्शन हमेशा आता है। और F11 भी एक इम्पोर्टेंट है, क्रिएट ए चार्ट फ्रॉम सेलेक्ट डेटा। तो F10 मेन्यू बार ओपन करता है, वेरी गुड। तो ये सब हैं, ठीक है। चलिए हम क्वेश्चन नंबर 72 पे चलते हैं। व्हाट वाज द विकल्प फंक्शन वी लुकअप, ये कैसे प्रोनाउंसिएशन करते हैं मुझे नहीं पता, वी लुकअप फंक्शन डू इन एक्सेल? तो ऑप्शन ये है, इट लुक्स वर्टिकली डाउन द फर्स्ट कॉलम of a range for a key and return the value of a specific cell in the row found. B है, it calculates the average of a range of cell. C, it replaces a specific text in a text string. It option D है, it divides the content of one cell from another. तो यहाँ पे जो आंसर होगा वो ऑप्शन ए है, इट लुक्स वर्टिकली डाउन द फर्स्ट कॉलम ऑफ ए रेंज फॉर ए की एंड रिटर्न द वैल्यू ऑफ ए स्पेसिफिक सेल इन द रो फाउंड। ये मेरे ख्याल से वी लुकअप जो है ये फंक्शन 2012 में आई थी, और ये काफ़ी कुछ एक्सेल शीट पे काम करने वालों के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट था। वो डिफरेंशिएट पे कंपेयर कर सकते थे या फिर ऐसा कुछ उसके अंदर था।
मल्टीपल वैल्यूज सिंगल टाइम में निकल जाता था, स्मॉलेस्ट और लार्जेस्ट वैल्यू है वो निकल जाता था। तो इस वजह से इसका काफ़ी इम्पोर्टेंस था। चलिए क्वेश्चन नंबर 73 पे चलते हैं और देखते क्या है। डैश इन माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल ऑलवेज बिगेन विथ एन इक्वल टू साइन इजकल टू। तो इजकल टू जो है ना वो हमेशा फॉर्मूला के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो ऑप्शन जैसे कि फॉर्मूला के अंदर वो लिखते हैं सेल 1 और सेल 2 और ये सब, उसके बाद वो उसके अंदर करते हैं। ठीक है, वो फार्मूला मुझे भी ज़्यादा नहीं आता है, लेकिन एक्सेल शीट में मैं लोगों को काम करते हुए देखता हूँ तो वो काफ़ी है और तो काफ़ी अच्छा है। चलिए क्वेश्चन नंबर 74 को देखते हैं। द फुटबॉल प्लेयर हैज़ वन द बैलन ड'ओर 2023। तो इसका सही आंसर लियोन मेसी है। ठीक है, लियोन मेसी जो है वो अर्जेंटीना के कप्तान थे और दुनिया के सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी भी हैं। क्रिस्टियानो रोनाल्डो के बाद सबसे ज़्यादा कमाई वाले सेकंड खिलाड़ी हैं। तीसरे नंबर पर किलियन मैपन जो लिखा हुआ है ना, वो तीसरे नंबर पे है। दूसरे नंबर पर लियोन मेसी है, आपको मैंने बताया। और लियोन मेसी के ही नेतृत्व में जो कतर में आयोजित फुटबॉल वर्ल्ड कप था लास्ट ईयर 2023 में, उसमें उन्होंने उनको जिताया था। और बैलन ड'ओर एक्चुअली सही में प्रोनाउंसिएशन है, बैलन ड'ओर जो है वो 8वीं बार लियोन मेसी ने लगातार जीता है। ठीक है, तो चलिए हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर 75 पे। गीता इज द फोक डांस ऑफ विच स्टेट। तो ये पंजाब का ये है फोक डांस है। यहाँ पे एक दो बातें जाना इम्पोर्टेंट है। मिजोरम की जो राजधानी है वो आइजोल है। नागालैंड का राजधानी क्या होगा, कोहिमा होगा। ओके, अरुणाचल प्रदेश का ईटानगर, सिक्किम का गंगटोक, मेघालय का शिलोंग, असम इम्पोर्टेंट है, असम का दिसपुर है, और त्रिपुरा का अगरतला है, और हरियाणा और पंजाब की एक ही राजधानी है, केंद्र शासित प्रदेश चंडीगढ़। तो ये इम्पोर्टेंट है। अभी 28 जो है स्टेट हैं और 8 जो हैं केंद्र शासित प्रदेश हैं, अगर मैं भूल नहीं रहा हूँ तो। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर हम 76 में चलते हैं। Which country was not member of G20 summit in 2023? तो यहाँ पे है मैक्सिको, इंडोनेशिया, सिंगापुर एंड अर्जेंटीना। तो सिंगापुर वाज नॉट ए मेंबर ऑफ G20। ठीक है, ये इसका सही आंसर होगा। एक्चुअली एक और बात मैं यहाँ पे ऐड कर दूं कि होजागिरी जो है ना वो त्रिपुरा की एक फेमस फोक डांस है। चेराओ जो है वो मिजोरम का है। सॉरी, बेम्बो डांस, जिलैंग और रेंग जामा ये जो है वो नागालैंड का है। सॉरी। अब हम आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 76 पे, और इसको मैं कई दफ़ा मुझे बताने के लिए मेरे पास काफ़ी कुछ होता है आपके लिए, लेकिन कई दफ़ा मैं पास आउट हो जाता हूँ। तो G20 समिट जो है वो इस बार इंडिया ने होस्ट किया था। ठीक है, अगली बार ब्राज़ील करेगा 2024 में, और साउथ अफ्रीका 2025 में करेगा। ठीक है, अब मेंबर्स जो हैं वो अर्जेंटीना और ऑस्ट्रेलिया ए से स्टार्ट होते हैं। बी का जो है वो ब्राज़ील है अपना, सी से कनाडा और चाइना है, फिर जी फॉर जर्मनी, एफ फॉर फ्रांस, आई फॉर इंडिया, इंडोनेशिया, इटली, जे फॉर जापान, एम से मेक्सिको, आर से सऊदी अरब, आर से रूस, और
एस से जो है सऊदी अरबिया या दक्षिण अफ्रीका, दक्षिण कोरिया, साउथ कोरिया जिसको बोलते हैं साउथ अफ्रीका। टी से तुर्की है। यू से यूके और यूएसए और यूरोपीय संघ, ये टोटल है। ठीक है। एक इम्पोर्टेंट बात G20 क्या है कि इसका कोई सचिवालय जो सेक्रेटरीट है वो कई अस्थायी नहीं है, हर साल बदलते रहते हैं और ये चलता रहता है। भारत को भी इसी तरह मेजबानी मिली थी, करने का मौका मिला था। ये चलिए, क्वेश्चन नंबर 77 है, सिलक्यारा टनल विच वाज सीन इन द न्यूज इज लोकेटेड इन विच स्टेट। तो उत्तरकाशी जिले के अंदर, उत्तराखंड के अंदर ये पड़ता है, जो काफी इंपॉर्टेंट न्यूज में बना रहा था। ये करीब 17-18 दिन तक कुछ लगातार चलता रहा। मैं भी न्यूज फॉलो कर रहा था, फिर बीच में ड्रॉप कर दिया था। तो वो लोग 41 मजदूर जो थे वो निकल गए थे, तो वही सिलकारा टनल है। ये चारधाम यात्रा के दौरान जो टनल बनाए जा रहे हैं या रोड बनाए जा रहे हैं, उसी का एक पार्ट है। क्वेश्चन नंबर 78 है, इन पावर पॉइंट थीम कुड बी फाउंड अंडर। तो ऑप्शन है ट्रांजिशन टैब, डिजाइन टैब, इंसर्ट टैब और एनिमेटेड टैब। तो यहाँ पे जो आंसर होगा वो डिजाइन टैब होगा। ठीक है। क्वेश्चन नंबर 79 है, इन MS पावर पॉइंट की यूज टू रन द स्लाइड सो फ्रॉम द बिगनिंग इज। तो इसके अंदर जो SF5 है ना, मतलब सॉरी F5, ये बटन इस्तेमाल किया जाता है। इन बटनों के बारे में मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया था, रिवाइव करके सुन सकते हैं। ठीक है। क्वेश्चन नंबर 80 है, USB इज द एक्रोनिम फॉर। मतलब USB क्या स्टैंड करता है? USB जो है यूनिवर्सल सीरियल बस है और यही स्टैंड करेगा। ठीक है, ऑप्शन सी इज द राइट आंसर। एक आता है OTP और एक और आता है OTG केबल। OTP बैंक से रिलेटेड है और OTG जो है वो कंप्यूटर वगैरह से रिलेटेड है या फिर डिजिटल से आप मान। क्वेश्चन नंबर 81 है, नीरज चोपड़ा इज एसोसिएटेड विथ विच स्पोर्ट्स। तो ये एथलीट्स हैं और जेवलिन थ्रो जो है ना अपना भाला फेंक चैंपियनशिप, उसके चैंपियन है और काफी इम्पोर्टेंट है। नीरज चोपड़ा इज एन इंडियन ट्रैक एंड फील्ड एथलीट है, जो पुरुषों के भाला फेंक में मौजूदा ओलंपिक चैंपियन और विश्व भी चैंपियन है। वो भाला फेंक में ओलंपिक में स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले ऐसे एथलीट है और विश्व चैंपियन में अपनी स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले से हैं। भारतीय सेना में ये जूनियर कमीशन ऑफिसर हैं, जो उनका पोस्ट है वो सूबेदार का है। ठीक है, यही सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 82 है, वर्ल्ड टेनिस चैंपियनशिप प्लेड ऑन। तो ग्रास कोर्ट पे खेला जाता है। ठीक है, यही इसका सही आंसर है। नेचुरल ग्रास कोर्ट जो होते हैं उसके में ही खेला जाता है यहाँ पर। क्वेश्चन नंबर 83 है, हाउ मेनी रिंग्स आर देयर इन द सिंबल ऑफ ओलंपिक गेम्स। तो 5 है, जो कॉन्टिनेंट को दर्शाता है। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर हम 84 पे आ गए हैं। विच कंट्री विल होस्ट द 2024 समर ओलंपिक गेम्स। तो सही आंसर फ्रांस होगा। पेरिस में आयोजित करने का पूरा खाका तैयार कर लिया गया होगा ही। ठीक है, इसके अलावा आप ये भी देख सकते हो कि 28 में लॉस एंजलिस में होगा, जो ऑप्शन में नहीं है, लेकिन USA और ऑप्शन में आएगा तो करेंगे।
और यहाँ ऑस्ट्रेलिया नहीं है, ऑस्ट्रेलिया के ब्रिस्बेन में 32 में आयोजित किया जाएगा। तो ये तीनों काफी महत्वपूर्ण है आने वाले एग्जाम के लिए, मैंने बताया आपको। इन विच सॉरी, क्वेश्चन नंबर 85 है, इन द वनडे वर्ल्ड कप क्रिकेट मैच 2023 हु हैज बीन द हाईएस्ट इंडिविजुअल स्कोरिंग बैट्समैन इन वन मैच। तो आपको अफगानिस्तान और ऑस्ट्रेलिया का मैच आपको याद होगा, जिसमें मेरे ख्याल से 201 रन उन्होंने मारा था ग्लेन मैक्सवेल ने। अभी हाल में 20 मैच भी हुई इंडिया के खिलाफ, उन्होंने इसी तरह का एक तूफानी मैच खेला था और उन्होंने उस मैच को लेकर चले गए थे। ठीक है, और अगर गोल्डन बैट का जो अवार्ड है इस वर्ल्ड कप के दौरान, तो विराट कोहली को मिला था। ठीक है, उन्होंने कुछ 700 प्लस रन मारा थे, 741 ऐसा कुछ था। चलिए क्वेश्चन नंबर हम 86 पे आ जाते हैं। हु वन द लास्ट फीफा वर्ल्ड कप 2022। तो अभी मैंने बताया था पिछली किसी क्वेश्चन के अंदर कि उसने अर्जेंटीना को चैंपियनशिप बनवाया था लियोन मेसी साहब ने। मेरे बेटे को भी काफी पसंद है वो लियोन मेसी और रोनाल्डो, तो मुझे भी फॉलो कभी कभी फॉलो करने का मौका मिलता है, वो फॉलो करते हैं। ठीक है, तो अर्जेंटीना ने फ्रांस को पेनल्टी शूटआउट के दौरान हराया था, मेरे ख्याल से 3-1 या 3-1 से हराया था मेरे ख्याल से। ठीक है, एग्जिट तो मुझे भी याद नहीं है, पर यही था। क्वेश्चन नंबर 57 कहता है, एक चीज और है इसके अंदर, फीफा वर्ल्ड कप जो है 2026 में यूएसए में होगा। लिखने का प्रयास करते हैं अभी, 2026 में यूएसए में होगा। ठीक है, जिसमें यूएसए, कनाडा और मेक्सिको, ये 3 शहरों में 3 देशों में आयोजित किया जाएगा। ठीक है, फीफा के बारे में एक और बात जान लेना उचित है कि इसकी स्थापना जो है 1904 में पेरिस में किया गया था। ठीक है, और ये जब 1932 के आसपास था तो ये ज्यूरिख चला गया था। ज्यूरिख एच होना चाहिए यहाँ पे, हाँ ज्यूरिख। ठीक है, ZURICH, ज्यूरिख ये चला गया था। ज्यूरिख कहाँ है? ये स्विट्जरलैंड में है, आपको बता दूं। स्विट्जरलैंड और एक दो और कंट्री हैं जो न्यूट्रल रहते हैं हमेशा, तो स्विट्जरलैंड कभी किसी गुट में शामिल नहीं होता है और इसलिए वो सब लोग पसंद करते हैं, तो न्यूट्रल जगह पे ये चला गया था इसलिए। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 87 है, हु हैज वन द मोस्ट टेनिस ग्रैंड स्लैम टाइटलशिप। तो सर्बियन खिलाड़ी नोवाक जोकोविच, इन्होंने 24 ग्रैंड स्लैम अभी तक जीते हैं, जिसमें से खासकर ऑस्ट्रेलियन ओपन जो है वो 10 बार उन्होंने जीता है। ठीक है, तो यही इसका आंसर है। क्वेश्चन नंबर 88 है, हु आर द अर्जुना अवार्डीज ऑन ईस्टर्न रेलवे। तो ये मुझे नहीं पता, तो मैं ऑल ऑफ देम पे सही सही मार दूंगा, क्योंकि सभी लोग डोनावल सुमा विश्वास और मोमबला देवी जो है वो ईस्टर्न रेलवे के हो सके। जब नहीं पता हो तो वो फंडामेंटल मैंने बताया है पुरानी किसी वीडियो के अंदर कि कैसे आपको ऑप्शंस को एलिमिनेट करना है, और तो अगर जब ना पता हो और रिस्क लेना जरूरी हो, क्योंकि मैं रिस्क लेने से मना करता हूँ, लेकिन अगर रिस्क लेना जरूरी हो तो ऑल ऑफ देम जहाँ देखे वहाँ आप कर लें, तो 4 में से 3 क्वेश्चन सही होंगे, ऐसी मेरी संभावना बनी रहती है। चलिए क्वेश्चन नंबर 89 है, द सुल्तान ऑफ जोहर कप इज एसोसिएटेड विथ विच स्पोर्ट्स। तो सुल्तान जोहर कप जो है वो 2011 के आसपास मलेशिया ने ये कहा, हाँ मलेशिया में ही ये किया गया था, और ये हॉकी कोई प्रमोट करता है और ये करता है। ठीक है, खेला गया था, और लास्ट टाइम का जो चैंपियन है वो जर्मनी है। ठीक है, 2023 का सुल्तान जोहर कप की बात कर रहा हूँ। ठीक है,
चलिए क्वेश्चन नंबर 90 है, व्हाट इज द थीम ऑफ विजिलेंस अवेयरनेस वीक। ठीक है, एक चीज और, ये जोहर कप जो है ना अंडर 21 मेंस फील्ड हॉकी टूर्नामेंट है, ये बताना इंपॉर्टेंट है। 21 साल से कम उम्र के लोगों का खेला जाता है। व्हाट इज द थीम ऑफ विजिलेंस अवेयरनेस वीक 2023। तो सही आंसर है भ्रष्टाचार का विरोध करें, राष्ट्र के प्रति समर्पित रहे, सेट नो टू करप्शन एंड कमिट टू द नेशन इज द राइट थीम, यही है। तो हमने एसेंशियल जो 90 क्वेश्चन थे उनको सॉल्व कर लिया है। अब ब्लॉक ए जो है वो मिक्स क्वेश्चन है, और ब्लॉक बी भी है जो हिंदी के क्वेश्चन, राजभाषा के क्वेश्चन है उनको है। तो हम दोनों को सॉल्व कर लेते हैं ताकि एक ही वीडियो में समाप्त हो जाए। तो हम आ जाते हैं ब्लॉक ए पे जो 91 to 100 तक के बीच के क्वेश्चन। ठीक है, इन दोनों में यहाँ लिखा है कि अटेम्प्ट क्वेश्चंस फ्रॉम आइदर ब्लॉक ए और ब्लॉक बी। तो हम दोनों सॉल्व करेंगे ताकि हमारा नॉलेज एनहांस हो। और आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा है तो लाइक कीजिए, नहीं लग रहा है तो कैन डंप इट, क्योंकि आपका चैनल है। ठीक है, 91 को नंबर क्वेश्चन है, ए डोनट चार्ट इन एक्सेल इज सिमिलर टू। तो डोनट चार्ट जो है उससे पाई चार्ट के सिमिलर होता है, और उसी तरह के जो डेटा होते हैं, जैसे यूं करके आप बनाते हैं, इसके अंदर जब पाई चार्ट बनती है तो इस तरह और इस तरह के ब्लॉक्स होते हैं। ठीक है, लेकिन डोनट चार्ट के अंदर एक और कॉलम होगा इस तरह, और फिर ये डिवाइड होगा इस तरह कुछ, मैंने पढ़ा था जो मैं आपको बता रहा हूँ। ठीक है, और फिर वो परसेंटेज डिवाइड होते हैं कि यहाँ से ही सेंटर पॉइंट से ही पाई चार्ट बन जाता है। आपने भी देखा होगा पाई चार्ट, हमने काफ़ी बैंकिंग के एग्जामिनेशन में सॉल्व किया हुआ। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 92 का इम्पोर्टेंट है, और ये एक्चुअली है अगरतला नहीं, हाँ अगरतला अखौरा रेल लिंक। ये भारत और बांग्लादेश के बीच में है, और ये काफ़ी इम्पोर्टेंट रूट है, क्योंकि आप अगरतला से कलकत्ता तक आना चाहते हैं तो बांग्लादेश को क्रॉस करते हुए आप डायरेक्ट आ सकते हैं, या फिर यूं घूम के आप आ सकते हैं। तो जो गाड़ी 22 घंटे में आ सकती है अगरतला अखौरा क्रॉस बॉर्डर करते हुए, और अगर आप घूम के असम जाते हुए इधर से वापस आते हैं तो 48 घंटा, यानी कि करीब 22-24 घंटे का अंतर पड़ता है। तो ये एक इम्पोर्टेंट है, और ये माल ढुलाई के लिए भी और हमारे कनेक्टिविटी के हिसाब से भी काफ़ी इम्पोर्टेंट मेरे को लगता है कि है। बाकी इसके बारे में काफ़ी कुछ पढ़ना पड़ेगा, मैंने नहीं पढ़ा है, क्योंकि कभी कभार न्यूज़ देख लेते हैं तो ये वो रहता है इसके अंदर। तो न्यूज़ को फॉलो कीजिए, आप भी मेरा एडवाइस है। क्वेश्चन नंबर 93 है, विच ऑफ द फॉलोइंग मेथड कैन नॉट बी यूज्ड टू इंटर डेटा इन ए सेल इन MS एक्सेल। ऑप्शन ए है प्रेसिंग एन एरो की, बी प्रेसिंग द टैब की, सी है प्रेसिंग द ESC की, एंड क्लिक द इंटर बटन टू द फॉर्मूला बार। तो देखिए यहाँ पे ESC जो है ना, ये एस्केप के लिए जो है इस्तेमाल होता है। ठीक है, तो ऑप्शन जो सी है ना, अगर आप प्रेस कर देते हैं तो स्क्रीन से आप बाहर निकल जाएंगे। आप अगर कुछ पावर पॉइंट चला रहे हैं और स्केप कर दिया तो बाहर आ जाएंगे। तो स्क्रीन को छोटा बड़ा करने, या मतलब किस साइज में आप देख रहे हैं उसके लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। तो वो उसका एक्सेल सीट से कोई लेना देना नहीं है। ठीक है, एक्चुअली मैं तो यूं कहूँगी ESC इज स्टैंड फॉर एस्केप इन कंप्यूटिंग एंड प्रोग्रामिंग। ठीक है, ये सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 94 है, आज़ादी का अमृत महोत्सव वाज सेलिब्रेटेड बाय द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया बाय। ऑप्शन ए कंपटीशन ऑफ इंडियन इंडिपेंडेंस थीम, बी कल्चरल इवेंट ऑन इंडियन इंडिपेंडेंस, एंड सी इज ट्रिब्यूट टू इंडियन फ्रीडम फाइटर्स। तो ये सभी बातें हैं, और
जो आज़ादी का अमृत महोत्सव है 12 मार्च 2021 को स्टार्ट किया था साबरमती आश्रम में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सर ने, और ये 2022 में ख़त्म हो गया था, ठीक है, क्योंकि 75 साल आज़ादी के हुए थे। आप मुझे बता सकते हैं कि अभी 15 अगस्त 2023 को भारत के लिए जो स्वतंत्रता दिवस ये था, उसका थीम क्या था और कितने नंबर पे स्वतंत्रता दिवस मनाई गई थी? ठीक है, आप कैलकुलेट कर सकते हो, आप मन में सोच के रखो या फिर इस वीडियो को रोक कमेंट कर लो, बाकी मैं आगे बताता हूँ। तो यहाँ पे हमारा जो है ना, ये तीनों ऑप्शन सही है, तो ऑल ऑफ दिस इज द राइट आंसर। वैसे आपने सोच लिया होगा, ये 77 हमारा इंडिपेंडेंस सेलिब्रेशन था और इसका थीम था नेशन फर्स्ट ऑलवेज फर्स्ट। तो ये मुझे बहुत वो करती है, इंस्पायर करती है, इस तरह की चीज़ें जो मुझे काफ़ी अच्छा लगता है। चलिए हम फटाफट अब समाप्त करते हैं, क्योंकि 41 मिनट से वीडियो हो चुके हैं, तो हम कोशिश करते हैं कि फटाफट निपट जाए। क्वेश्चन नंबर 95 है, द इंटरेक्शन ऑफ ए कॉलम एंड रो इन MS एक्सेल शीट वर्कशीट इज नोन एज ए। ऑप्शन ए है रो, बी सेल, सी कॉलम एंड डी टैब। तो यहाँ पे सेल वर्ड जो होगा ना एक्सेल के लिए इज द राइट आंसर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 96 है, टू यूज द एग्जैक्ट सेम फॉन्ट टाइप साइज कलर इन द टाइटल ऑफ all the slide in a PowerPoint presentation you will तो आप क्या करेंगे, ये इसका कहना है। ए ऑप्शन ए है यूज स्लाइड सॉर्टर, बी यूज फाइल मास्टर, सी यूज फॉर्मेट ब्रश एंड मेक टाइटल आइडेंटिकल एंड यूज स्लाइड मास्टर। तो जो यहाँ पे सही आंसर होगा, स्लाइड मास्टर का आप यूज करेंगे तो इस तरह के मतलब सेम फॉन्ट में और कलर और साइज में टाइटल आपको मिल जाएंगे, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 97 है, विच इंस्टीट्यूशन मैनेज द नेशनल पेंशन सिस्टम इन इंडिया। तो यहाँ पे आपको पता है आरबीआई किस चीज़ को मैनेज करती है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। ये IRDAI किसको मैनेज करती है, सेबी शेयर मार्केट को करती है। तो PFRDA जो है ना हमारा, जिसे पेंशन फंड रेगुलेटरी एंड डेवलपमेंट अथॉरिटी कहते हैं, वो इसको मैनेज करता है। यहाँ पे एक और बात हम बता सकते हैं, दीपक मोहंती करके हैं, एक्चुअली मोहंती, दीपक मोहंती, MOHANTI मोहंती, ये हमारे PFRD के हेड है, ठीक है, हेड है। और ये जो है हर सब्सक्राइबर, जैसे कि अगर मैं सब्सक्राइबर हूँ तो पर सब्सक्राइबर 25 रुपीज़ लेते हैं, ठीक है। कुछ 0.5 जैसा भी कुछ अलग से चार्ज करते हैं। तो हमारे फंड को मैनेज करने के लिए ये फंड मैनेजर का काम करते हैं, ठीक है, तो वो भी इम्पोर्टेंट है। इससे अलावा एक अभी हम कुछ पैसे उठाते हैं NPS से, तो उसके लिए नया कुछ रूल्स आए हैं, तो उसको भी आप देखिए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 98 है, आगरा इज सिचुएटेड ऑन द बैंक ऑफ रिवर। तो ये आगरा जो है वो यमुना नदी के किनारे में है, यही सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर 99 है, MS वर्ड इज एन एग्जाम्पल ऑफ। तो ऑप्शन ए है एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, बी है कंपाइलर, सी है ऑपरेटिंग सिस्टम एंड डी है सिस्टम सॉफ्टवेयर। तो सही आंसर जो है वो है एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, MS वर्ड, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 100 है, विच इंस्टीट्यूशन डेवलप द भारत इंटरफेस फॉर मनी, यानी कि भीम ऐप। तो नेशनल पेमेंट कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया जो है ना, उसने इसको बनाया हुआ है। तो ऑप्शन सी इज द राइट आंसर। ये
यूँ कह सकते हैं कि नेशनल पेमेंट कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया, all retail payment companies are in India. It is a collaborative organization. NPCI was established and supported by the Indian Bank Association under the RBI rules. Under the provision of the Settlement and Payment System Act 2007, NPCI यानी कि नेशनल पेमेंट कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया इज क्रिएटेड। तो एक इम्पोर्टेंट है 2007 में। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 101 यानी कि ब्लॉक 2 में हम शुरू करते हैं। कहता है कि जो राजभाषा एक्ट है, अधिनियम है, उसके जो सेक्शन 3(3) है वो कब से लागू किए गए। तो आपको पता है कि 26 जनवरी 1965 से लागू किए गए थे। इसको अंग्रेजी में पढ़ देता हूँ। When did the section 3(3) of Official Language Act take effect? तो 26 जनवरी 1965। क्वेश्चन नंबर 102 है, इन विच आर्टिकल द प्रोविजन रिगार्डिंग ऑफिशियल लैंग्वेज पॉलिसी अवेलेबल इन पार्ट 5 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। ठीक है, तो आर्टिकल 120 इज द राइट आंसर। भाग 5 में, ठीक है, भाग 17 में होता तो फिर ये होता। चलिए क्वेश्चन नंबर 103 है, विच चेयर्ड द फर्स्ट रेलवे हिंदी सलाहकार कॉन्स्टिट्यूशन इन 1973। तो उस वक्त जो रेल मंत्री थे 1973 में, उस श्री ललित नारायण मिश्रा थे, जिनकी हत्या बाद में हुई थी। ठीक है, तो यहाँ पे ये सही रहेगा, आंसर रहेगा। What was the periodicity of the meeting of Official Language Implementation Committee? तो once in 3 months is the right answer. Right question है। ठीक है, ये सही आंसर। क्वेश्चन नंबर 105 है, in which order in language name designation signboard are to be exhibited? तो हिंदी इंग्लिश ओरिजिनल ऑप्शन ए है, बी है हिंदी रीजनल एंड इंग्लिश, सी है रीजनल इंग्लिश एंड हिंदी, एंड डी इज रीजनल हिंदी एंड इंग्लिश। मैंने पुराने वीडियोस के अंदर बताया हुआ है, RHE। ठीक है, तो हमारा ऑप्शन डी इज द राइट आंसर, शॉर्ट फॉर्म दिया हुआ है। क्वेश्चन 0106 है, हाउ मेनी आर्टिकल्स are there in part 17 of the constitution? तो सही आंसर 9 है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 107 है, in which states उर्दू has been declared as official language? तो बिहार, आंध्र प्रदेश, हाँ बिहार और आंध्र प्रदेश में भी होंगे, यस। तो ठीक है, मेरे ख्याल से यूपी में भी कर दिया गया, लेकिन यहाँ पे ऑप्शन मैच नहीं करता है। तो हमारा आंसर जो मैच कर रहा है वो ये है, ये भी मैच कर रहा है मेरे ख्याल से। अगर ये करते हो, ये भी करते हैं, देखना पड़ेगा, क्योंकि यूपी वाला मुझे खास याद नहीं है, लेकिन बिहार और आंध्र प्रदेश का है, ये सही है। क्वेश्चन नंबर 108 है, हाउ मेनी मेंबर्स आर देयर इन पार्लियामेंट्री कमेटी ऑन ऑफिशियल लैंग्वेज? तो पार्लियामेंट्री कमेटी में 30 लोग होते हैं, 20 लोग लोकसभा से और 10 लोग राज्यसभा से होते हैं। क्वेश्चन नंबर 109 है, हु इज द चेयरमैन ऑफ सेंट्रल फिल्म कमेटी? तो चेयरमैन जो होता है वो प्राइम मिनिस्टर होता है। ठीक है, और हिंदी सेंट्रल कमेटी जिसके अंदर काम करती है वो होम मिनिस्ट्री के अंदर में काम करती है। मिनिस्ट्री, मिनिस्टर नहीं, मिनिस्ट्री के अंदर में काम करती है। ठीक है, और चेयरमैन जो होते हैं प्राइम मिनिस्टर होते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर 110 है, हु प्रिपेयर्ड एनुअल प्रोग्राम ऑन ऑफिशियल लैंग्वेज? तो होम मिनिस्ट्री यानी कि मिनिस्टर ऑफ होम अफेयर्स जो होते हैं, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स, वो तैयार करते हैं कि कैसे किस लैंग्वेज से। अभी हाल में अगर उनकी साइट पे आप जाएंगे तो वहाँ पे उन्होंने अवार्ड्स अनाउंस किया हुआ है, जिसको आप जाके अपने नॉलेज को एनहांस कर सकते हैं होम मिनिस्ट्री की साइट पे, जहाँ अमित शाह जी और
वो टेनी मिश्रा जी हैं, क्या नाम है, नाम में भूल गया, उनके फोटो के साथ आपको लेफ्ट साइड में, लेफ्ट ही मिडिल कॉर्नर में ही आपको सारे अवार्ड्स के लिस्ट मिल जाएंगे कि नॉर्थ ईस्ट के लिए क्या मिला है, इस साउथ और साउथ वेस्टर्न रेलवे मतलब के रीजन के लिए क्या मिला है, क्या अवार्ड मिले हैं, वहाँ हम जाकर देख सकते हैं। तो इस वीडियो के अंत में मैं आपसे कहूँगा कि मैं जल्दी ही दूसरा वीडियो भी लेकर आऊँगा, और इस वीडियो के अंत तक बने रहें, इसके लिए धन्यवाद आपका। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग।